हरे कृष्णा, राधे राधे। आज कोई रेसिपी नहीं है, आज मैं एक नुस्खा बताऊंगी जो कि मेरे नानी ने मुझे बताया था। ये मार्केट गई थी मैं, अमरूद लेकर आई थी फ्रेश, जो नॉर्मल अमरूद हम खाते हैं फ्रूट में। उसको अगर आप ऐसे भून लोगे ना गैस पर सीधी आंच पे, अगर आप इसको भून के खाओगे। ये मीनवाइल मैं खिचड़ी बनाई थी आज पालक की। तो येलो वाली जो मूंग दाल होती है ना, और गाजर डाल के मैंने पालक की खिचड़ी बनाई थी अपने बेटे के लिए और कान्हा जी के लिए। तो बस ये मैं मीनवाइल भोग भी लगा रही थी, और अमरूद को मैंने जो है वो भूनने के लिए रखा हुआ था। तो उसको हम पलटते पलटते हुए अच्छे से भूनेंगे। और इसको आप ऐसे नाइफ़ लगा के ना, इसमें आप इसको अलट पलट करके बहुत अच्छे से इसको भून लीजिए, बहुत बिल्कुल लो फ्लेम पे। और जब ये अच्छे से सब जगह से भुन जाएगा तो ये इस तरह से दिखेगा। और जब आप इसको इस तरह से भून कर, और इसको गरम गरम खाना होता है, आई मीन टू से कि इतना गरम कि जो आप इसको छील लें थोड़ा सा। ये जब गैस से आप उसको उतारेंगे ना, तो थोड़ा सा अगर आप इसको गरम गरम खाते हैं तो ऐसा कहते हैं कि कैसी भी खांसी हो, सर्दी ज़ुकाम, और इसके अमरूद को भून के खाने के ना बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। आपको सर्दी खांसी से बचाता है, और हार्ट के लिए भी ये बहुत अच्छा होता है, एनर्जी बूस्टर होता है। तो आप इस तरीके से इसको खाएंगे ना, तो आपको कैसी भी सर्दी लगी हुई है, या आपको खांसी है, या आपके गले में कोई इन्फेक्शन है, तो उसमें आपको ये बहुत राहत देता है। तो ये मेरी नानी का नुस्खा है। तो हमें नानी बताती थी बचपन में, जब मेरे को कभी भी कफ़ कोल्ड हो जाता था तो हमें मम्मी ऐसे ही देती थी। तो आज मैं जब मार्केट गई तो मुझे अमरूद देखकर यही लगा कि यार मेरे को इतनी खांसी हुई हुई है 1-2 दिन से, तो क्यों ना यही करा जाए। तो बस मैं जैसे ही मार्केट से आई, मैंने फटाफट से ये रोस्ट किए। और थोड़ा सा गर्म होते हैं ये, इनका गरम गरम खाने का ही फ़ायदा होता है। तो बस थोड़ा सा आप हाथ बचा के इसको छील लें, और इस तरीके से इसके छोटे छोटे पीसेस करें। और इसको काला नमक या फिर आप सेंधा नमक ले सकते हैं, और उसको आप स्प्रिंकल करें और खाएं, आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना। बाय बाय।